कसम से यार मैं ऐसी रिंगटोन आपको बताने वाला हूँ कि ऐसा रिंगटोन पूरा यूट्यूब पे आप कहीं पे भी नहीं देखा होगा या फिर किसी भी यूट्यूबर ऐसा रिंगटोन के बारे में नहीं बताया है भाई, नहीं बताया यार। ऐसा रिंगटोन मैं बताने वाला हूँ। आप हमारे कहने से एक बार इस रिंगटोन को अपने फ़ोन में सेट कर लेते हो। आपका फ़ोन चाहे जहाँ पे भी आएगा वहाँ का सारे लोग आप ही की तरफ देखेगा और आपसे जलने लगा, आपसे ज़रूर पूछेगा कि भाई कौन सी एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हो यार, हमें भी बताओ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो यार, इतना बेहतरीन रिंगटोन है कि यार यहाँ का रिंगटोन आप लगाते लगाते थक जाओगे, लेकिन आप यहाँ का रिंगटोन ख़त्म नहीं होगा भाई, नहीं होगा। इस रिंगटोन का इस्तेमाल मैं अपने फ़ोन में खुद करता हूँ, जब भी मैं आपको बताता हूँ यार, जब भी मैं आपको बताता हूँ। हमारे कहने से एक बार इस रिंगटोन का इस्तेमाल ज़रूर करना भाई, ज़रूर करना यार। फिर आपको हमको बताना है रिंगटोन है या क्या मस्त मस्त है भाई, बहुत मस्त है यार। इधर मैं आपको बता दूंगा कौन सी एप्लीकेशन है और कहाँ से इसको डाउनलोड करना है। सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है, जिस भी रिंगटोन इनमें से पसंद आ जाए, जिस भी रिंगटोन आपको पसंद आ जाए, तो आपको सिंपली क्या करना है, फिर देख सकते हो फोन वाला आइकन दिखाई दे रहा है यहाँ पे फोन का। तो सिंपली आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका रिंगटोन अपने फ़ोन में सेट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका फ़ोन में सेट हो जाएगा। अब बारी आ रहा है दोस्तों कौन सी एप्लीकेशन है और कहाँ से इसको डाउनलोड करना है। तो दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, जिस वीडियो को आप देख रहे हो भाई, जिस वीडियो को यार देख रहे हो ना, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का टाइटल रहेगा लिखा हुआ। टाइटल में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का यहाँ पे साइड में डॉट रहेगा, इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इसमें क्लिक करना, यहाँ पे डिक्टेशन खुल जाएगा। तो ब्लू कलर में एक ऐप लिंक है, सिंपली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना अपने फ़ोन में। तो दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको जरा सा भी वीडियो पसंद पड़ा है तो जरा सा भी वीडियो पसंद पड़ा भाई का वीडियो को कर दो लाइक। चैनल में नहीं हो तो दोस्तों भाई का चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही नहीं भूलिएगा दोस्तों, बिल्कुल ही नहीं भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखना दोस्तों, अपना ख्याल रखना। वंदे मातरम। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें।